मेडोब्रुक विलेज की शाम का आसमान एक जख्मी बेर का रंग हो गया था और हवा तबाही मचा रही थी और मेरे हाथ में था इस त्योहार की आशा, एक चमकदार मूनफ्लावर मोमबत्ती। लेकिन हवा उसे बुझाने की कोशिश कर रही थी। मैंने 3 सप्ताह का प्रयास किया था। यह मैं नहीं हार सकता। टोटो, तुम यहाँ, तुमने इसे बचाया, हमने इसे बचाया। उस्ती सचमुच सबसे बड़ा जादू है। पूरे गांव का महत्वपूर्ण त्योहार रुकने वाला था और मुझे उसको बचाना था। मेयर ने कहा है कि त्योहार रद्द कर दिया जाए। हवाएं बहुत तेज हैं। लेकिन चांदनी की मोमबत्ती अभी भी जल रही थी। यह हमारी आखिरी उम्मीद थी, लेकिन यह बहुत कमजोर थी। हमें किसी की मदद की जरूरत थी। जू के पास हमारी समस्या का कोई हल होना चाहिए था। वह कुछ भी बना सकती थी। वायु से रोकने के लिए कुछ चाहिए, कुछ ऐसा जो प्रकाश को बाहर निकालने दे लेकिन लौ को सुरक्षित रखे। मुझे 10 मिनट दो, मैं इसके साथ काम कर सकती हूँ। चमड़ा हवा को रोक देगा लेकिन चमक को गुजरने देगा। ऊपर का छिद्र लौ को हवा देगा। ये काम कर रहा है जूजू, ये काम कर रहा है। तुम इसे चौकान में रखोगे तो क्या होगा? हवा आखिरकार रास्ता निकाल जाएगी। हमें कुछ बड़ा चाहिए, कुछ ऐसा जो सभी मोमबत्तियों की रक्षा कर सके। 3 सप्ताह से मैं अकेले इसे संभाल रहा था और लगता था कि ये सब मेरी जिम्मेदारी है। लेकिन मुझे आपको दोनों की ज़रूरत है। इस पार्ट के लिए नहीं, बल्कि पूरी बात के लिए। मुझे टोटो को सबको इकट्ठा करने की ज़रूरत है और जूजू को एक ऐसा डिज़ाइन करने की ज़रूरत है जो पूरी जुलूस की रक्षा कर सके। 24 मिनट बाद जब हम वहाँ पहुँचे, चौक सारा अराजक था, लेकिन ये एक अच्छी तरह का अराजकता थी। फेस्टिवल रद्द नहीं हुआ था, बस इसका अर्थ बदल गया था। अब यह हमारा था, सबका था। हवा अब और तेज थी। ये इमारतों के बीच चिल्ला रही थी और त्योहार का बैनर फटकर काली अंधेरी में उड़ गया था। सभी लोग, मेरी बात सुनो, त्योहार रद्द नहीं हुआ है, लेकिन हमें एक साथ काम करना होगा। हमें एक ऐसा मार्ग बनाना होगा जिसमें हवा नहीं पहुंच सके, और यह चांदनी की मोमबत्ती इसके केंद्र में रहेगी। लेकिन इसके लिए हर किसी को अपनी रोशनी के साथ साथ दूसरों की रोशनी की भी रक्षा करनी होगी। तुम क्या इंतजार कर रहे हो? यह मेडोब्रुक का सबसे अच्छा त्योहार होने वाला है। और फिर एक उम्मीद की किरण। लेकिन क्या ये काफी होगी? नहीं, हम साथ मिलकर लड़ेंगे। पहला विंड ब्रेक फ्रेम बनाओ। लाइन खड़ी हो जाओ, सबसे लंबे बार, बच्चे बीच में। हमारी फॉर्मेशन परफेक्ट होनी चाहिए। तेरा अकेला यह प्रकाश, असल में ये सब मेरी रोशनी थे। 45 मिनट में हमने एक रक्षा की दीवार बना दी थी। यार हो, हमारी रोशनी अब कभी बुझेगी नहीं। तूफान के बीच एक छोटी सी आशा जल रही थी। आओ हम त्योहार को रोशन करें। मिलो ने अपनी साहस की माचिस जलाई और फिर एक एक करके सभी जलने लगे। अंधेरे में एक नया जादू फैलने लगा था। तूफान ने विरोध किया, लेकिन हमारी एकता शक्तिशाली थी। जब भी एक जलती गई, दूसरी उसे फिर से जला देती थी, क्योंकि साथ में हम कभी नहीं हार सकते। एक शाम एक लालची इलेक्ट्रॉनिक्स दुकानदार ने अपने ग्राहकों को धोखा दिया। तभी एक तेज हवा की आंधी आई और सब कुछ बिगड़ गया। लोग घबरा गए, लेकिन मिलो ने रुक कर देखा। उसने एक रास्ता दिखाया। उसकी आवाज से प्रेरित लोगों ने मिलकर एक दूसरे की रक्षा की। बिना किसी प्लान के उन्होंने सिर्फ समस्या देखी और मिलकर इसका समाधान निकाला। क्योंकि यही तो लोग करते हैं। जब फैसला हो जाए कि अंधेरे में कोई भी छोड़ा नहीं जाएगा। आसमान में हवा चिल्ला रही थी। गांव अंधेरा और बुरी तरह से प्रभावित था, लेकिन मोमबत्तियों के घेरे में शांति और रोशनी थी। मिलो ने चांदनी का मोमबत्ती ओक के तले रखा। इसकी ज्वाला इतनी ऊंची उठी जैसे ये जानता था कि अब इसे संभालने वाले सभी यहाँ हैं। काफी देर तक कोई बोला नहीं। मोमबत्तियों ने सब कुछ कह दिया था। तो क्या इसका मतलब हमें अब चीनी के सितारे मिलेंगे? मैं ये सब अकेला नहीं कर सकता था। नहीं, तुम नहीं कर सकते थे। हमने देखा था कि तुम अकेले लड़ रहे थे, इसलिए हमने पूछे बिना ही तुम्हारी मदद की। कभी कभी हमारी मदद करने वाले लोग ही हमारी सच्ची रोशनी होते हैं। क्या तुम? मुझे लगता है तुम फिर से भूल जाओगे। कोई आइडिया, प्रोजेक्ट या चिंता आएगी और तुम अकेले वहन करने की कोशिश करोगे।
लेकिन किसी चीज़ की परवाह करने का मतलब यह नहीं है कि तुम्हें अकेले ही इसकी रक्षा करनी है। कभी कभी सबसे अच्छी बात है दूसरों की मदद लेना। हवा अब कम हो रही है। अच्छी टाइमिंग। मुझे नहीं लगना चाहिए था कि हमने बेकार में इतना प्रयास किया। हमने इसे बेकार में नहीं बनाया, हमने इसे एक दूसरे के लिए बनाया। और वह मून फ्लावर मोमबत्ती जिसे एक लड़का अकेले बचाने की कोशिश कर रहा था, अब 4 दर्जन लोगों के साथ जल रहा था। यह मोमी की वजह से नहीं, यह बाती की वजह से नहीं, बल्कि इसलिए कि किसी ने इसे बनाने के लिए पर्याप्त ध्यान दिया था और किसी ने इसे बचाने के लिए पर्याप्त ध्यान दिया था और किसी ने तूफान के माध्यम से एक मार्ग बनाने के लिए पर्याप्त ध्यान दिया था और किसी ने मदद करने वाले सभी लोगों को इकट्ठा करने के लिए पर्याप्त ध्यान दिया था। और अंत में प्रत्येक व्यक्ति ने न केवल अपनी ही रोशनी की रक्षा करने के लिए बल्कि अपने पड़ोसी की रोशनी की रक्षा करने के लिए पर्याप्त ध्यान दिया था। टेडी बियर के बारे में कभी नहीं था, ये उस बारे में था जो होता है जब देखभाल टीम वर्क बन जाती है और टीम वर्क कोई भी तूफान से बड़ा हो जाता है।